हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब। एक कीबोर्ड लेना था आईपैड के लिए जो कॉम्पैक्ट हो, अफोर्डेबल हो, बिकॉज एप्पल का जो कीबोर्ड है वो तो कुछ ज़्यादा ही सस्ता है, सिर्फ 15,900 का है। अबे साले। तो ये है लॉजिटेक का MK240 वायरलेस कीबोर्ड एंड माउस, जिसे मैंने फ्लिपकार्ट पे लिया था 1495 का। एंड यूज़ कर रहा हूँ कुछ दिनों से। कुछ चीज़ें अच्छी लगी, कुछ चीज़ें बुरी लगी, तो इस वीडियो में इसका रिव्यू करेंगे। तो देखते हैं इसमें क्या अच्छा है और क्या बुरा है। तो चलिए रिव्यू स्टार्ट करते हैं। बॉक्स में मिलता है एक कीबोर्ड, एक माउस, एक रिसीवर, 2 ट्रिपल E की बैटरीज, 2 डबल E की बैटरीज एंड यूज़र मैनुअल। अगर कलर की बात करूँ तो मैंने ब्लैक एंड येलो वाला लिया है, आप देख सकते हैं। जैसा इसमें और एक कलर आता है जो है वाइट एंड रेड कलर का, पर मुझे ब्लैक एंड येलो ज़्यादा अच्छा लगा, इसलिए मैंने ये वाला पिक कर लिया। 3 साल की वारंटी मिल जाती है कीबोर्ड एंड माउस की, जो मुझे बहुत सही लगा। मैंने और भी सिमिलर साइज़ के कीबोर्ड्स देखे, बट उनकी जो वारंटी थी सिर्फ 1 साल की थी और प्राइस में भी कुछ ज़्यादा डिफरेंस नहीं था, इसलिए मैंने ये वाला पिक किया। एंड वेट की बात करूँ तो सिर्फ 365 ग्राम्स का है। बिल्ड क्वालिटी की बात करते हैं तो पूरा कीबोर्ड एंड माउस जो है वो एक अच्छी क्वालिटी प्लास्टिक मटेरियल का बना हुआ है, ज़रा भी चीप नहीं लगता है। माउस में यहाँ पे एक सेंसर है जिसमें लाइट नहीं है, कुछ फ़र्क नहीं पड़ता, एकदम प्रॉपर्ली वर्क करता है। और यहाँ पे है इसका रिसीवर। मैं आपसे ये रिक्वेस्ट करूँगा, बहुत छोटी सी चीज़ है, कहीं पे भी गायब हो सकती है। आप इसको यूज़ करने के बाद इसका रिसीवर इसी में डाल के रखिए। मैंने बैटरीज ऑलरेडी पुट करके रखी है। अब ये है इसका कीबोर्ड, और कीबोर्ड के यहाँ पे जो 2 लेग्स हैं, और ये है इसकी बैटरी जो मैंने ऑलरेडी पुट करके रखी है। कीबोर्ड जो है काफ़ी ज़्यादा कॉम्पैक्ट है, इजीली किसी भी छोटे साइज़ के लैपटॉप बैग में आ जाता है। सो अगर ओवरऑल क्वालिटी की बात करूँ तो मुझे तो बहुत ही सही लगा। तो गाइज़, मैंने अपने कीबोर्ड को कनेक्ट कर लिया है अपने आईपैड से। माउस से यहाँ से अगर आप देखेंगे ऑन ऑफ का बटन है, यहाँ से जैसे आप ऑन करेंगे आपका कीबोर्ड एंड माउस एक्टिव हो जाएगा। तो चलिए कुछ टाइप करके देखते हैं एंड शेयर करते हैं कैसा है एक्सपीरियंस आपके साथ। Irfan Khan, to be honest. तो गाइस, देखा आपने, हमने कीबोर्ड को कनेक्ट कर लिया हमारे आईपैड से एंड टाइप करके भी दिखा दिया। कोई भी लेटेंसी या कोई भी डिले नहीं आ रहा है। आप किसी भी USB पोर्ट वाले डिवाइस में कनेक्ट कर सकते हैं इसे, लाइक स्मार्टफोन, स्मार्ट TV, लैपटॉप या कंप्यूटर। कोई भी दिक्कत नहीं आनी चाहिए। टाइपिंग एक्सपीरियंस की बात करूँ तो काफ़ी अच्छा रहा, उसमें कोई भी दिक्कत नहीं आती है। इसमें कंपनी का ऐसा कहना है अगर आप टाइपिंग करते हैं तो उसमें कीज़ का जो आवाज़ है वो नहीं आएगा, पर सच कहूँ ऐसा कुछ भी नहीं है। आवाज़ तो आती है बट कम आती है इफ़ यू कंपेयर टू रेगुलर कीबोर्ड्स। 100% साइलेंट तो नहीं है। स्पिल प्रूफ भी है, इट मीन्स इसकी जो कीज़ है वो बॉडी से ईजिली बाहर नहीं निकलते हैं। एंड थोड़े बहुत अगर पानी के छींटे भी पड़ जाते हैं तो ये कीबोर्ड सह लेगा। कंप्लीट वाटर प्रूफ तो नहीं है। 2.4 गीगाहर्ट्ज़ का इसका वायरलेस रिसीवर है जो मैक्सिमम 10 मीटर तक आपके डिवाइस को कनेक्टेड रखता है। मैंने भी ट्राई किया था, कोई भी कनेक्शन इशू नहीं है। इसमें जो है कोई भी सेपरेट नंबर कीज़ नहीं दिए हुए हैं, सिर्फ टॉप पे है। मुझे इस कीबोर्ड की एक चीज़ बहुत ही ज़्यादा ख़राब लगी, ये जो इसका जो कैप लॉक की है इसमें ये बैकलाइट नहीं है, यानी अगर ऑन या ऑफ रहता है तो पता ही नहीं चलता है। प्लस इसकी जो अप एंड डाउन एरो कीज़ है वो भी काफ़ी ज़्यादा छोटे हैं, अगर आपको प्रेस करना है तो आपको देख के प्रेस करना पड़ता है। राइट एंड लेफ्ट में एकदम सही है, कोई भी दिक्कत नहीं आती है इसमें। तो ओवरऑल अगर बात करूँ तो मुझे लॉजिटेक का ये वायरलेस कीबोर्ड मुझे बहुत सही लगा। बहुत ही अफोर्डेबल रेट में एक अच्छी क्वालिटी प्रोवाइड कर रहा है। आपको बैटरीज मिल जाती है, 3 साल की वारंटी मिल जाती है। इसकी बिल्ड क्वालिटी भी काफ़ी अच्छी है एंड इसके लुक्स भी बहुत ही अच्छे हैं। अगर आप इसे लेना चाहते हैं तो इसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है, वहाँ से परचेज कर सकते हैं। तो गाइज़, ये था लॉजिटेक MK240 कीबोर्ड एंड माउस का रिव्यू। अगर आपको ये रिव्यू अच्छा लगा है तो इसे लाइक कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं। मैं ऐसे और भी वीडियोस लाता रहूँगा, तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए। आपके कोई भी सजेशन होगा तो आप कमेंट में दे सकते हैं। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। टेक केयर।